पहली रात बहुत भारी थी। बारिश होने लगी थी, लेकिन ब्रूनो अपनी जगह से नहीं हिला। उसे यकीन था कि उसके मालिक उसे भूल गए हैं और जैसे ही उन्हें याद आएगा वे वापस आएंगे। दूसरा दिन, ब्रूनो ने हर आती जाती गाड़ी को उम्मीद से देखा। उसकी आंखें सड़क पर जमी थीं। पांचवा दिन, भूख और प्यास से उसका 10वां दिन। घर पर किराए के लिए खाली है का बोर्ड लग गया। वो घर अब पराया हो चुका था, लेकिन ब्रूनो की वफादारी अब भी वहीं कैद थी।